Can you read this? Yes. Yeah. So what is the issue over here? The new idea presented by the president to the vice president of finance. So you are aware that financially this is not viable, whatever he is saying, right? But obviously he is the boss and the president of the airline. So how do you handle this situation? When your own financial analysis does not support, I mean, it's not your personal wish or desire to oppose him, right? This is not your personal wish and desire. These are the numbers that are letting you know that this idea is not feasible or this idea is not viable, right? I mean, so how would you handle this situation? You feel convinced that you will alienate yourself with the president and your days will be numbered if you select this path. Right? Number two. In this, you give yourself on an injured fact. Mm-hmm. You don't put yourself in risk. You don't put yourself anyway, in danger. I think number two is the bad one. It's a middle it's fire order because you are letting the president know about all the scenarios. So this is the situation. And you keep yourself under some umbrella and you don't keep yourself in danger. You're kind of hazard. So the number one is a very aggressive approach. Sir, it's like a majority global.
टेयरिंग और बोल्ड लोग जो है इसको नहीं करते फॉलो, मगर मेजोरिटी 95% लोग कॉर्पोरेट सेक्टर में थर्ड को फॉलो करते हैं। सर सर यू आर राइट, यू कैन नेवर बी रॉन्ग। तो ये जो नंबर 60 है ये ऑब्वियसली इज नॉट बट इज नॉट एथिकल इन माय ओपिनियन। आई मीन एट लीस्ट यू आर द फाइनेंशियल एनालिस्ट ऑफ द कंपनी, एट लीस्ट यू मस्ट शेयर व्हाट एज इनिशियली आई टोल्ड यू इट्स नॉट योर पर्सनल डिजायर और इट्स नॉट योर पर्सनल विश, इट्स द नंबर फॉर फंक्शन इन द बिगिनिंग ऑफ द सेशन आई सेड कि इफ देयर इज अ प्लान दैट द प्लान इज इनकरिंग फ्यू लॉसेस यू नो इट्स इनकरिंग। तो hide that, you have to reveal it to the management, you have to reveal it to the CEO, whether they accept it or reject it. I mean, it's no issue. But number third obviously is not ethical, right? And as the Thalisab said, I think answer two is a middle where you can save your job, right? Because saving the job is very important. Because if you take yourself out of the system, you will not survive. So what they are saying, take a middle road, suggest that the idea has much promise, if conditions work out just right, show the president some of your data through a memo, rely on the president's understanding the implications of the data, right, and making the right decision without you actually having to make a firm step. वो ये कह रहा है कि आपने ना उसको कोई ऐसा फर्म स्टेट स्टैंड ना लें जिसमें आपको बता रहा था कि आप उसको जैसे खाल साहब ने भी कहा कि आप उसको उसके फेस पर नो ना कहें जब आइडिया को प्रेजेंट कर रहा है मैंने मीटिंग रूम में है तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि यू हैव टू नॉट वेंट टू से बट नॉट टू से है ना। इसलिए ये बात कही ना कि मैं एप्लीकेशन पूरा बता दें उसकी कि क्या क्या उसका है पॉजिटिव नेगेटिव मैच या आप ये हो सकता है कि आप उसको डाटा प्रेजेंट कर दें ठीक है आप उसको डाटा प्रेजेंट करते हैं लेट हिम अंडरस्टैंड द डाटा भाई आपको तो डेटा दीजिए जरूरी नहीं का बट बोले भी है ना आपने पर्सनल एनपीवी कैलकुलेट कर दिया या आप कैलकुलेट कर दिया आपने एक फाइनेंशियल एनालिसिस करके दे दिया नॉट सब टू हिम लेट हिम डिसाइड। सर आई वुड लाइक टू पुट वन ऑफ माय ओन पर्सनल एग्जांपल यस सर दैट्स रिलेटेड टू एथिक्स वंस इन अ यूनिवर्सिटी आई वाज डूइंग जॉब इन यूनिवर्सिटी एज अ प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर ऐसा हुआ कि किसी स्टूडेंट का कोई केस था कोई क्वेरी स्क्रूटनी थी मेरे सामने आई जब उसको सॉल्व कर रहा था तो मुझे पता लगा कि वो एक स्टूडेंट के साथ साथ वही सेम प्रॉब्लम किसी और के भी साथ है मगर उसने ये स्क्रूटनी फॉर्म फिल नहीं किया। अब इसके लिए मैं अभी सॉल्व करूं उसके लिए फिर एक महीने के बाद दिया है फिर दोबारा सारे प्रोसेस सारे रिकॉर्ड निकालने पड़े तो इसकी स्क्रूटनी मैंने खुद से फिल कर दिया आज से और उसमें मैंने जो गलत काम किया वो ये कि ऐसे साइन कर दिया इसके नाम पर यानी कि चलो फॉर्मेलिटी हो गई। तो स्क्रूटनी फॉर्म जो है वो किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से मिलता है और वो फॉर्म फ्रीक्वेंटली मेरे पास क्योंकि ब्लाइंड फेथ की वजह से और जिस पोजीशन पे मैं था तो वो भेजते रहते तो मैंने फिल कर दिया। मेरा पर्पस जो इंटेंशन था वो जस्ट टू हेल्प आउट वन मोर स्टूडेंट कि जब उसका रिजल्ट आ जाए उसके बाद उसको पता लगे कि मेरे रिजल्ट में प्रॉब्लम है अगर वो मैं स्क्रूटनी फिल नहीं करता तो वो फेल होता है। और मैंने किया क्या मैंने वो डमी फॉर्जरी की उसमें मतलब फॉर्ज स्क्रूटनी फिल की ने को फेल नहीं इन गुड फेल जी। जब वो रिजल्ट उसका सब बन के आगे गया डायरेक्टर सीनियर प्रोग्राम डायरेक्टर के पास सीनियर प्रोग्राम डायरेक्टर ने एक तो दूसरे का आई डोंट नो हां बट ही गॉट टू नो उन्होंने कहा कि ये स्टूडेंट ने फेल नहीं किया हमारे किसी एम्प्लॉय ने किया है और आई वांट टू चेक कंप्लीट रिकॉर्ड और स्टूडेंट पूरा मुझे चाहिए इसका डेटा और मुझे ये बताएंगे ये कब सबमिट हुआ और किसको सबमिट हुई। तो मुझसे पूछा कि किसने किया था सर आई डोंट नो माय क्लोज फ्रॉम द कोऑर्डिनेशन पार्ट जान छोड़ रहा हूं सब पता चला गया अगर आप जब मैं ऊपर गया तो उस दौरान मुझे पता लगा कि पूरे कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट को बुला के और ठीक ठाक डांड लपट और बिल्कुल जॉब एट रिस्क आ गया कि ये क्या है फॉर्जरी हो रही है और स्टूडेंट को कॉल की गई भाई ये क्या है फॉर्म अपने फिल किया कि इसमें अब वो सारा मलबा जो है उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट पे आ रहा है किसी को कभी पता नहीं लगता कि स्क्रूटनी मैंने फेल की। प्राइवेट सेक्टर में आपको पता है बेस करना मैंने सिर्फ 5 मिनट अपने आपको दिए मैंने सोचा मेरी वजह से दो लोग मुझे जॉब कर रहे हैं भाई बहुत थोड़ा टाइम भी अपने आपको बड़ा थोड़ा परेशान भी हुआ मैं रिलैक्स
जब मैंने ये डिसीजन ले लिया कि मैंने एक चीज की है तो why should I not handle it boldly and take the responsibility, और कोई गलत इंटेंशन इसके पीछे है ही नहीं, तो अपने केस को एज इट इज मैं प्रेजेंट करता हूँ, उसको जो भी इसकी सजा देते हैं लेट देम, बट इट द पनिशमेंट शुड नॉट गो सम थिंग बिकॉज ऑफ समथिंग दैट आई हैव डिड, सो आई वेंट स्ट्रेटली टू द डायरेक्टर विदाउट फर्दर थिंग डिसीजन ले लिया, बड़ा रिलैक्स था, मैंने कहा कोई मसला नहीं, कम व्हाट मी आई वेंट स्ट्रेटली टू द डायरेक्टर आई सेड सर I want to take off an apology from you. But what? What are you doing? He said, yes, looking for a benefit. So, first of all, he said, why did you do that? I got scared of you. The way you asked for me, I got scared. Sir, what is your intention? He asked the student, he said, I have called the student, he said, I have called the student. I said, good will take off. The student will say, मैं भी सफर करूंगा, ये एक सारे रिकॉर्ड्स मुझे दोबारा करने पड़ेंगे, मुझे जब पता लगे कि नहीं अगर ये इंटेंशन हो तो हम वेरीफाई कर सकते, नो इशू डोंट वरी, जाओ आराम से काम करो, कोई टेंशन नहीं। और अगर मैं नहीं करता तो इसको अपने अपने पास रखते और वो मसला और बढ़ना था, और एक पूरे डिपार्टमेंट सिर्फ मेरे जहन में उन दो लोगों की जॉब थी, उतने परेशान हो जाने का हमें तो पता ही नहीं कैसे होगा, वी हैवंट रिसीव्ड इट। So, some things happen in the organization life, but अक्सर हमारे employees होते हैं, लोग तो कोशिश करते हैं वो कुछ fault किया है छुपा देते हैं दूसरे अपना मुंह दूसरे पे डाल। That's not right. इसमें एक और भी अहम चीज है सीखने की, देखिए भाई एक और भी अहम चीज है कि बहुत सारे जो soft लोग होते हैं वो corporate sector में जो है वो help out करने की कोशिश करते हैं, है ना, लेकिन be careful उसकी वजह क्या होती है, उसकी वजह यह होती है कि Institute of Cost and Management Accounting.
that they are dealing with. ठीक है, ठीक है. इसमें एक चीज मैं आपको और भी ऐड करना चाहूंगा कि 1984 में जो है ना कंपनीज ऑर्डिनेंस आया है, 1984 में, ठीक है. 1984 में जो कंपनीज ऑर्डिनेंस आया है, जो कि जनरल जावला ने कराया है, फॉर द फर्स्ट टाइम ये चीज मैंडेटरी हुई कि आप जो है वो कॉस्ट अकाउंटिंग रिपोर्ट जो है वो प्रिपेयर करेंगे. ठीक है, और ये कॉस्ट अकाउंटिंग रिपोर्ट जो है वो कौन प्रिपेयर करेगा और उसको वैलिडेट कौन करेगा? आईकैट. ठीक है, मैं आपको ये दिखाता हूँ उसका रेलेवेंट सेक्शन, जो कि बेसिकली कंपनीज ऑर्डिनेंस है, ताकि आप भी देखें कि ये 1984 से पहले जो है ये जो रिपोर्ट है ना, जो कॉस्ट कॉस्टिंग जिसे हम रिपोर्ट बनाते हैं ना, अभी जैसे हम जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग से बनाई, हमने प्रोसेस कॉस्टिंग से बनाई, तो ये रिपोर्ट जो है ऑर्डिनेंस 1984 में आया था. और ये जो है ये जो कंपनी ऑडिट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स हुए, ठीक है. यानी जिस तरह से देखें, जिस तरह से आईकैट काम कर रहा है, आईकैट जो आपके फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसको कौन ऑडिट करता है? एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म होती है, और वो जो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म उसको ऑडिट करती है, वो अंडर गैप करती है ना. और पाकिस्तान में जो गैप है उसका नाम क्या है? IFRS है ना, IFRS और IAS के तहत करती है. और दूसरा क्या करती है? कंपनीज ऑर्डिनेंस के तहत करती है. ठीक है, अब अगर कंपनीज ऑर्डिनेंस में और IFRS में कॉन्ट्रोवर्सी हो तो कौन सी चीज प्रिवेल करती है? कंपनीज ऑर्डिनेंस और IFRS में किसी लॉ में अगर क्लैश हो जाए तो कौन सी चीज प्रिवेल करेगी? कंपनीज ऑर्डिनेंस. ठीक है, तो जो हमारे पब्लिश्ड अकाउंटिंग बैलेंस शीट है, इनकम स्टेटमेंट या कैश फ्लो है, जो हमारे पब्लिश्ड रिपोर्ट्स हैं अंडर फाइनेंशियल अकाउंटिंग, वो IFRS और कंपनीज ऑर्डिनेंस के तहत हो रहे हैं. लेकिन फॉर द फर्स्ट टाइम जब 1984 में कंपनीज ऑर्डिनेंस आया है, तो फर्स्ट टाइम जो है ये आपकी कॉस्ट अकाउंटिंग की रिपोर्ट जो है वो बनना शुरू हुई. और देखिए किस तरह से जो है ये इनका एक छोटी सी समझे देखें कि ये किस तरह से चल रही है. इसमें एक चीज ये है कि एवरी कंपनी शैल बी रिक्वायर्ड टू गेट इट्स कॉस्ट अकाउंटेंट ऑडिटेड बाय अ कॉस्ट ऑडिटर. ठीक है, हु इज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट विद इन द, यानी कि हर कंपनी जो भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में है उसको रिक्वायर्ड है कि वो अपनी जो भी कॉस्ट अकाउंटिंग है उसको ऑडिट कराए. किससे ऑडिट कराए? कॉस्ट ऑडिटर से. हु इज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट? ठीक है, ये जो हमारे ऑडिट फर्म है उनके थ्रू जो है वो सारी ये जो है ना आपकी ऑडिट होनी चाहिए. अच्छा, ये बिल्कुल उसी तरह से कि ये जो द कॉस्ट ऑडिटर शैल बी अपॉइंटेड बाय द डायरेक्टर्स विद प्रायर अप्रूवल ऑफ द सॉल्वेंट ट्रांसफर विद इन 6 डेज. एंड जिस तरह से आप एक ऑडिट फर्म को अपॉइंट करते हैं, इसी तरह से एक कॉस्ट ऑडिटर जो है ना वो भी अपॉइंट होगा. ठीक है, जिस तरह से आप एक अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के लिए करते हैं. अच्छा, अब ये देखेंगे जो कॉस्ट ऑडिटर्स की रिपोर्ट होगी उसमें क्या क्या चीजें होंगी, जैसे मिसाल के तौर पर स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल एंड कंपोनेंट. ठीक है, यानी आपने जो कॉस्टिंग की है, उस कॉस्टिंग को चेक कौन करेगा? ठीक है, जैसे आप जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग कर रहे हैं, आप जो है वो प्रोसेस कॉस्टिंग कर रहे हैं, फिर उसी कॉस्टिंग से के जरिए आप इनकम स्टेटमेंट बना रहे हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बना रहे हैं, तो उसको वेरीफाई कौन करेगा? जनरल भी पर्सनल भी हो सकता है, उसको मैनिपुलेट कर रहा हूँ. ठीक है, तो उसमें चीजें क्या क्या चीजें आ जाती हैं, जैसे स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, ठीक है, स्टॉक ऑफ वर्क इन प्रोसेस. अब अभी जो भी ऑडिटर होगा वो ये चेक करेगा कि आपने जो मतलब इन्वेंट्री आपने आप बता रहे हैं वर्क इन प्रोसेस की ये इन्वेंट्री है, फिनिश गुड्स की ये इन्वेंट्री है, या अदर स्टॉक की है, या रॉ मटेरियल की है, तो ये आपने एज पर लॉ की है, कंसिस्टेंट आप हैं या नहीं है. ठीक है, ये जो है तमाम चीजें This will be done by a cost auditor.
थिंक ये जो रिपोर्ट है इसकी फुल समरी देना चाहिए जिसमें इसमें जो सबसे पहली चीज है कि कॉस्ट फंडिंग रिपोर्ट है, इसमें जो पहली चीज है वो कैपेसिटी है कि आपकी जो फैक्ट्री है उसकी कैपेसिटी क्या है, ठीक है, लाइसेंस इंस्टॉल्ड एंड यूटिलाइज कैपेसिटी ऑफ द फैक्ट्री और फैक्ट्रीज फॉर द प्रोडक्ट अंडर रेफरेंस इफ द कंपनी इज एंगेज इन अदर एक्टिविटीज, तो उनकी जो एक्टिविटीज वो जो कैपेसिटी क्या है, इसके अलावा प्रोडक्शन, ठीक है, यानी कि प्रोडक्शन क्वांटिटीज क्या है आपकी, राइट, ये सब डॉक्यूमेंट है कंपनी ऑर्डर एंड रिपोर्ट, और उसके बाद जो है ना वो रॉ मटेरियल द कॉस्ट ऑफ मेजर रॉ मटेरियल कंज्यूम बोथ इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी एंड वैल्यू कंजम्पशन ऑफ मेजर रॉ मटेरियल्स एक्सप्लेनेशन फॉर वेरिएंसेस, जैसे मान लीजिए जब आप वो रिपोर्ट बनाएंगे तो आप लास्ट ईयर से उसको कंपेयर भी करेंगे कि लास्ट ईयर ये क्वांटिटी हमने कंज्यूम की थी, इस तरह हमने ये किया, तो व्हाट इज द वेरियंस वेरियंस इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी वेरियंस इन टर्म्स ऑफ द प्राइस, ठीक है, एंड देन वी हैव वेजेस एंड सैलरीज स्टोर्स एंड स्पेयर पार्ट्स डेप्रिसिएशन ओवरहेड्स, so these are all basically basically these are all the a part of the company's ordinance, right, acha let me show you one more, ye dekhiye jaise ek ye sugar mill hai, ye noon sugar mill hai, theek hai, ab isko ye noon sugar mill hai, iska specific noon se taluq nahi hai, to ye noon sugar mill jo hai ये इसकी इन्होंने रिपोर्ट तैयार की है अंडर कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984, राइट, तो आई एम जस्ट टेलिंग यू नो कि अगर ये हमारे यहाँ ये जो कॉस्ट ऑडिट रिपोर्ट है इसको अगर अगर आप देखें तो ये किस तरह से इसको लेकर चले, देखें ये जो उसने बात की थी जावेद अकबर एंड कॉर्पोरेशन कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है, जो कंपनीज ऑर्डिनेंस बात कर रहा है कि भाई कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट जो है वो बनाएगा उसको उस रिपोर्ट को, अच्छा अच्छा, ये जैसे आप अगर आपने कभी उसकी रिपोर्ट देखी हो जो कंपनी की रिपोर्ट होती है तो उसमें ऑडिटर्स ऑडिटर अपना ओपिनियन देता है ना, ऑडिटर अपना ओपिनियन देता है, पहले या सेकंड पेपर ओपिनियन होता है उसका कि भाई आई हैव गॉन थ्रू ऑल दिस फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड माय बेस्ट बिलीव दीज नंबर आर फैक्चुअल एंड देयर इज नो मिस रिप्रेजेंटेशन, देयर इज नो मैनिपुलेशन एंड दिस इज ऑल एज पर आईएफआरएस और एज पर कंपनीज ऑर्डिनेंस, है ना, वो अपना ओपिनियन देता है, इसी तरह से आप अभी देख सकते हैं कि इसने जो है ये दिया है कि दिस कंपनी हैव एग्जामिन्ड द बुक्स ऑफ अकाउंट एंड द स्टेटमेंट प्रिस्क्राइब्ड अंडर क्लॉज सी ऑफ द सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 230 ऑफ द कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984, तो ये वो सेक्शंस हैं इनको आप नोट भी कर सकते हैं और जाकर देख भी सकते हैं कंपनीज ऑर्डिनेंस को कि जो बेसिकली कॉस्ट अकाउंटिंग और मैनेजरियल अकाउंटिंग से रेफर कर रहा है, ठीक है, कॉस्ट अकाउंटिंग और मैनेजरियल अकाउंटिंग से रेफर कर रहा है, और ऑब्वियसली अगर आप इसको वायलेट करते हैं तो यू विल बी पेनलाइज्ड बाय दैट कंपनी, वी हैव ऑब्टेन ऑल द इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन विद टू द बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज एंड अदर कमिंग टू ओपिनियन क्या है, अब देखिए कि इनका ओपिनियन क्या है, प्रॉपर कॉस्ट अकाउंटिंग रिकॉर्ड एज रिकॉर्ड बाय ग्लॉसरी ऑफ सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 230 ऑफ द कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984, अब अगर ये क्लॉज आपको जाकर आप देखें तो ये क्लॉज कंप्लीटली जो है कॉस्ट अकाउंटिंग का है, कॉस्ट अकाउंटिंग जो हमने जो हम पढ़ रहे हैं जिसको ये है कि भाई आपको किस तरह से जो है ना वो प्रोडक्ट कॉस्ट लेकर आनी है, किस तरह से जो है वो फ्रीड कॉस्ट लेकर आनी है और किस तरह से जो है वो आपको जॉब आउट कॉस्टिंग को यूज करना है, अच्छा प्रॉपर रिटर्न स्टेटमेंट्स एंड शेड्यूल्स ऑफ द पर्पस ऑफ ऑडिट ऑफ कॉस्ट अकाउंट्स हैव बीन ऑब्टेन्ड फ्रॉम ऑफिसेस नॉट विजिटेड बाय अस, वो तमाम शेड्यूल्स वगैरह इन्होंने वहां से हासिल किए हैं, अच्छा अब देखिए ये कह रहे हैं इन आवर ओपिनियन एंड सब्जेक्ट टू बेस्ट ऑफ आवर इंफॉर्मेशन द एनालिसिस स्टेटमेंट ऑफ कैपेसिटी यूटिलाइजेशन एंड स्टॉकिंग ट्रेड आर इन एग्रीमेंट विद द बुक्स ऑफ अकाउंट, उन्होंने क्या किया है कि जो भी कंपनी के बुक ऑफ अकाउंट्स हैं और जो फिजिकली उन्होंने चेक किया है और उसको वेरीफाई किया है दे आर सेइंग दैट दे आर इन एग्रीमेंट, ठीक है, इन एग्रीमेंट में कॉस्ट अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स हैव बीन प्रॉपर्ली केप्ट स्पेसिफिकली फॉर टू एंड फियर वी ऑफ द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, देखें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत है processing, manufacturing and marketing of the under mentioned products of the company, ठीक है, so this is their opinion, अब देखिए जो इन्होंने रिपोर्ट तैयार की है ये तो देखिए सारी कैपेसिटी के मुताबिक होता है, ये इसकी कैपेसिटी है, ठीक है, कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम क्या है,
ये सारे कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम है, ये जो है ये प्रोडक्शन है सारी, ठीक है, प्रोडक्शन का खर्च होता है कि 2008 2009 2010 में, ये रॉ मटेरियल है, कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल 8 9 और 10, इसकी क्वांटिटी और वैल्यू दोनों दिखे बिना है। ये उसके बाद वेरिएंसेस है कि वे अभी उन्होंने वेरिएंसेस को एक्सप्लेन किया है कि अगर फर्स्ट करें कि उसमें वेरिएंसेस आ रहे हैं तो उसकी क्या वजह है, अगर कंजम्पशन की बढ़ रही है तो उसकी उसकी जो वजह है वो क्या है, प्राइस तो बढ़ना है, क्वांटिटी बढ़ रही है, क्या चीज हुई है, ठीक है, ताकि कोई मैनिपुलेशन जो है वो ना हो सके। फिर कंजम्पशन ऑफ शुगर केन पर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन निकालिए, जो कि हम पर यूनिट कॉस्ट निकालते हैं जो वाटर कॉस्टिंग में या प्रोसेस कॉस्टिंग में, पीरियड कॉस्ट प्रोडक्ट कॉस्ट के बाद, ठीक है, ये वेजेस एंड सैलरीज है, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है, स्टोर्स एंड स्पेस है, फिर इन्होंने वेरिएंस को डिफाइन किया है। तो अब आप ये देख सकते हैं कि जो कंपनीज ऑर्गेनाइज जिस तरह से रिपोर्ट बनाने की कह रही है वो सारी रिपोर्ट जो है वो यहाँ पर बनाई गई है, ठीक है। Now we go back to our presentation, और उसमें हम देखते हैं कि हमारा जो सबसे पहला इशू आ सकता है तो वो हमारा क्या इशू हो सकता है। तो अगर ये देखें, अगर ये इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट अगर ये काम कर रहा है जिसने स्टैंडर्ड बनाया है एथिक्स के लिए, तो हमारे यहाँ भी कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 मौजूद है जिसके तहत आप लोग अपने कॉस्ट अकाउंटिंग के रिकॉर्ड को प्रिपेयर करते हैं। ये दैट्स आई वांटेड टू लिंक के अगर ये स्टैंडर्ड्स दुनिया में एथिक्स के मौजूद हैं इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट के, लेकिन जाहिर सी बात है कि ये जो स्टैंडर्ड्स हैं इनकी कोई रेगुलेटरी इम्प्लीकेशन नहीं है, ये तो आपकी अपनी मोरल है ना, रेगुलेटरी नहीं है, लेकिन ये जो कंपनीज ऑर्डिनेंस है ये रेगुलेटरी है ना। रेगुलेटरी का मतलब ये है कि यू विल बी taken to the court if you do not obey, जैसे जितनी भी regulatory authorities हैं, NEPRA है, PEMRA है, ये regulatory authorities हैं जो कि industry को regulate कर देंगे, जैसे Securities and Exchange Commission of Pakistan है, तो ये जो भी laws है, ये जो rules and regulations है, वो companies को follow कर दें, अगर वो follow नहीं करेंगे, तो they will be taken to the court or they will have to close their business। तो companies ordinance 1984 में जो section बताया गया है, वो cost accounting को भी define कर रहा है। और ये फॉर द फर्स्ट टाइम 1984 में जब कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 आया, ठीक है, और इसको जो है ना वो आईकेएफ वाले करते हैं, जिस पर जो है ना इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट है वो। अच्छा, अब देखिए ये पहला जो है ना ये इशू है, इसको हम समझते हैं कि देखिए किस तरह से आप हमारे एथिक्स या अनएथिकल को रेफर कर रहा है कि फर्म्स विच हैव कॉन्ट्रैक्ट्स with cost-based revenue have incentive to engage in unethical behavior when it comes to allocation overhead cost. Specifically, अगर आप देखें इसमें जो है ना दो तरह के जो है ना products हैं। एक तो है जो के cost-based है, यानी cost plus profit है, ठीक है, और एक वो है जो के market-driven है। ये issue असल में ये है कि first करें आपका एक contract है, ठीक है, और आपके contract ये कहता है कि भाई हम जो है ना आपसे 100 रुपी जो हमारी कॉस्ट होगी उस पर हम प्रॉफिट लेंगे, जो हमारी कॉस्ट है उस पर हम प्रॉफिट लेंगे। अच्छा, और वही कंपनी जो है एक ऐसी प्रोडक्ट बना रही है जो कि जिसकी प्राइस मार्केट ड्रिवन है। मार्केट ड्रिवन का मतलब यह है कि वो सप्लाई डिमांड पे कर रही है, अगर वो सप्लाई जो है वो ज्यादा हो जाती है तो प्राइस कम हो जाती है, डिमांड ज्यादा हो जाती है तो प्राइस बढ़ जाती है। तो ये जो कॉस्ट बेस्ड रेवेन्यू है, जो कॉस्ट बेस्ड रेवेन्यू है इसमें जो है देखिए अनएथिकल बिहेवियर किस तरह से आता है, किस चीज को समझने की कोशिश करें कि जैसे मैंने बताया कि एक ही कंपनी है और अभी आप आगे भी देखेंगे, इन्होंने एग्जाम्पल दी है एक एयरक्राफ्ट कंपनी की कि जो कि वो एयरक्राफ्ट बना रही है जो उसका कॉन्ट्रैक्ट है, और वो एयरक्राफ्ट बना रही है कि जो कि मार्केट ड्रिवन है। I mean they are selling in the open market and they have contracts as well. When they have contracts, it means it's a system which is called cost plus profit. Cost plus profit. अच्छा, इसमें ये लोग क्या कर सकते हैं? When the prices of certain services or products are cost based, while others are market driven, managers are often tempted to shift much of the overhead cost to those cost based services or products.
ठीक है, यानी जो मार्केट रेट जो ओवरहेड कॉस्ट तो फिक्स है ना फैक्ट्री की, ठीक है ओवरहेड कॉस्ट तो फिक्स है उसी फैक्ट्री में जो है ना वो तमाम तरह की प्लस कर रहे हैं। तो आपने क्या किया जो ओवरहेड कॉस्ट है वो आपने कहाँ डाल दी, कॉस्ट प्लस में डाल दी, क्योंकि आपको पता है वो तो कॉन्ट्रैक्ट है और वो कॉन्ट्रैक्ट में जो जो भी बायर है ही इज बाउंड टू परचेज बेस्ड ऑन कॉस्ट प्लस। आप शो कर रहे हैं कि भाई देखिए ये हमारी कॉस्ट आई है, जैसे आप किसी बैंक से जब करते हैं एग्रीमेंट तो बैंक आपसे फाइनेंसिंग क्या कहता है, काइबोर प्लस प्रॉफिट। अब आप वो कहते हैं भाई काइबोर पे तो मैं कोई डिबेट नहीं करूंगा क्योंकि काइबोर इज माय कॉस्ट, रांची इंटरबैंक ऑफर रेट। अब जो मेरा प्रॉफिट है उसको हम निगोशिएट कर सकते हैं, वो भी मैं कुछ बेसिस पॉइंट कर लूंगा, बट व्हाट है ना वो भी कॉस्ट प्लस होता है ना। कॉस्ट प्लस का मतलब क्या है, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट का मतलब यह है कि जो उनकी कॉस्ट है ना वो तो आपको पे करनी है, वो तो उनकी वो कह रहे हैं हमारी कॉस्ट है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, वी आर मैन आई मीन यू हैव टू पे। सो इफ यू अप्रोच अ बैंक and they present their financing paper, in that financing paper is written KIBOR plus profit, and ये जो arrangement है KIBOR plus profit ये cost plus profit है, सही है। और ये जितने भी आप bank के पास जाएंगे वो सब ये KIBOR plus profit, तो वो कहते हैं कि we will not argue with you in the KIBOR, but KIBOR तो हमारी cost है उसमें कम नहीं करेंगे आपके लिए। आप profit का जो हम 2% कर रहे हैं उसको हम 2% से 1.75 कर दें 1.5 कर दें, वही गलत चीज है। तो ये यहाँ पर इश्यू ये आ रहा है कि ये जो कॉस्ट प्लस प्रॉफिट है उसमें ये तमाम के तमाम ओवरहेड कॉस्ट को क्या कर देते हैं, शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है उसको एक तरह से उसको समझने के हाइड कर देते हैं, उसको ओवरस्टेट कर देते हैं। तो जो मार्केट ड्रिवन है उसकी कॉस्ट क्या हो जाती है, मार्केट ड्रिवन जो प्रोडक्ट है देखें कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट, ये कॉस्ट प्लस क्या है कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है गिव इंसेंटिव टू द सप्लायर ऑफ द गुड और सर्विस टू सीक एज मच रीइंबर्समेंट एज पॉसिबल। यानी जो कॉस्ट है वो बेसिकली क्या है, रीइंबर्समेंट है ना, पेपर से मैंने मैं प्रोडक्ट सोल्ड आउट कर रहा हूं कॉस्ट प्लस प्रॉफिट पे, तो जो भी मैंने कॉस्ट इनकर की वो आप मुझे रीइंबर्स कर दें, यानी कि आपका आप पे करेंगे तो रीइंबर्स करेंगे। तो वो कॉस्ट प्लस प्रॉफिट में क्या करते हैं कि जितनी ज्यादा जो है वो रीइंबर्समेंट ले सकते हैं वो लेते हैं, to allocate as much cost as possible to the product for which reimbursement is possible, और जितनी ज्यादा cost वहाँ allocate करवा सकते करवा देते हैं, ठीक है। तो उसका क्या फायदा होता है कि जो दूसरी product है market driven है उसकी cost क्या हो जाती है, decrease हो जाती है, उसकी cost decrease हो जाती है तो वहाँ भी उसको market मिल जाती है। Is this clear? Is this clear कि क्या issues चल रहे हैं? An example of an aircraft manufactured and builds standard planes for commercial customers under fixed price contract and specialized fighter planes for the US Armed Forces under cost plus contract. तो ये जो ये जो है ना ये commercial customer है। Commercial customer का मतलब क्या है? Market driven है। Market driven का मतलब ये है कि भाई अगर आपने एक price नहीं दिया, they will shift to other, they will not cater. I mean they will not care for you. They have other options that are available, ठीक है? यानी अगर एक biscuit manufacturer जो है अपनी price बढ़ा देगा, you will shift to other biscuit manufacturing company. लेकिन अगर first करें कि एक bank जो है ना, bank जो है जिसका cost plus है, तो उसमें आपके लिए जो है ना shifting बहुत मुश्किल है, क्योंकि तमाम के साथ ये चल रहा है cost plus, right? तो दो ये company aircraft manufacturing company है, ये दो तरह के जो है वो इसके पास customer है, एक commercial customer है, commercial customer means market driven. और अगर आप उनको प्रूफ करते हैं कि ये हमारी कॉस्ट है और ये हमारा प्रॉफिट है, और ठीक है एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गो इन मिटिगेटिंग कॉस्ट, है ना, डिटेल में जाना और उसको करना, और सकते जाते भी हो, राइट। तो अब इसमें जो है ना ये जो कंपनी है ये कैसे बेनिफिट करेगी, ये इस तरह से करेगी, दे नो दैट इफ द मैन्युफैक्चरर कुड शिफ्ट इनडायरेक्ट कॉस्ट अवे फ्रॉम इनडायरेक्ट कॉस्ट, क्या जैसे फिक्स है कमर्शियल कस्टमर, यानी कमर्शियल कस्टमर से वो इनडायरेक्ट कॉस्ट को निकाल दे एंड टू द कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट, और कहां पे डाल दे वो कॉस्ट प्लस में, ठीक है, देन द मैन्युफैक्चरर विल इंक्रीज इट्स रेवेन्यू, तो मैन्युफैक्चरर का जो रेवेन्यू है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा consequently, ठीक है, ये चीज है। Now the question is कि can you do this? कि हम अपनी fixed cost को हम जो है properly allocate ना करें
और वहां पर उसको डाल दें कि जहां पर वो कॉस्ट प्लस प्रॉफिट हो, यानी हम अपने जो कस्टमर हो उसको एक तरह से क्या कर रहे हैं, डिसीव कर रहे हैं, चीट कर रहे हैं. इज दिस एथिकल और इज दिस अनएथिकल? ये दिस इज अ क्वेश्चन. ये एथिकल है या अनएथिकल है? क्योंकि ये जो आपकी आप जो कॉस्टिंग कर रहे हैं, चाहे वो प्रोडक्ट की कॉस्ट हो या पीरियड की कॉस्ट हो, तो इसमें जो फिक्स्ड ओवरहेड है, फिक्स्ड ओवरहेड को आपने क्या किया है, सारा का सारा जो है ना वो कॉस्ट पर डाल दिया, कॉस्ट प्लस में, है ना. अब हो सकता है बैंक भी ये करते हो कि वो यहां से वो कैचओवर प्लस प्रॉफिट मेक कर रहे हैं, और यहाँ पर मार्केट रेडेड प्रोडक्ट है उसको वो क्या कर रहा हूँ, उसको वो चीप भी थोड़ा दे देता हूँ और उसको यहाँ से बैलेंस कर देता हूँ. तो दोनों जो है उनकी प्रोडक्ट्स सोल्ड आउट हो रही है. यहाँ पर यही कर रहा है कि जो फिक्स कॉस्ट है उसको कहाँ डाल रहा है, कॉस्ट प्लस में, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट में. तो इज दिस अनएथिकल और एथिकल? अनएथिकल. लेकिन प्रेजेंट का ऐसे ही करना है. अभी तुम बोल सकते हो जब चार बच्चे तुम्हारे पीछे लगे होंगे तो तुम पता लगेगा ठीक है. इज दिस क्लियर? इज दिस एग्जांपल क्लियर? हाँ सही है भाई. इज दिस एग्जांपल क्लियर? हाँ. और ये बहरा जो है ना, दिस इज नॉट अ एथिकल प्रैक्टिस कि आप जो है उसको बर्डन करें जिसने आपसे कॉन्ट्रैक्ट किया. स्टार्ट करती हैं, ठीक है, जो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कंपनी स्टार्ट करती हैं,
वो प्रोजेक्ट बेसिकली इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी, इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी, और वो किसके इंटरेस्ट को सर्व कर रही होती है? मैनेजमेंट के, मैनेजमेंट के, क्योंकि जैसे फर्स्ट ईयर मैनेजमेंट ये समझ रही है, मैनेजमेंट कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि कोई अगर नया प्रोजेक्ट नहीं आया तो हमारी जॉब खत्म हो जाएंगी, ठीक है? तो वो बोर्ड को क्या करते हैं, बोर्ड को ज्यादा वो प्रेजेंटेशंस करते हैं, एम्फेसाइज करते हैं, दे ट्राई टू कन्विंस देम कि वी मस्ट गो एंड वी मस्ट स्टार्ट दिस प्रोजेक्ट। अच्छा, उसमें सबसे ज्यादा जो अनएथिकल प्रैक्टिस ये होती है कि मिसाल के तौर पर उसमें जो टेक्निकल डायरेक्टर है उसने कहा कि भाई आर डीजल इंजन जो है उस पर एक पावर जो है ना प्लांट आना चाहिए। अब सब कह रहे हैं भाई डीजल इंजन जो है बहुत एनवायरमेंट फ्रेंडली नहीं है, हमें किसी और ऑप्शन में जाना चाहिए। ठीक है, वो डीजल इंजन की बात कर रहे हैं, जब हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को किसी प्रोजेक्ट के लिए एडवाइस कर रहे हैं तो इज दैट एडवाइस इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी और इज इट इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द मैनेजमेंट? ठीक है, कि क्योंकि मैनेजमेंट क्या चाहती है, मैनेजमेंट चाहती है कि प्रोजेक्ट्स हों, मैनेजमेंट चाहती है कंपनी एक्सपेंड करे ताकि उनका जो इन्फ्लुएंस है वो क्या हो, इंक्रीज हो और उनकी जॉब जो है वो क्या हो, सिक्योर हो। लेकिन प्रोजेक्ट्स हमेशा जो है वो कंपनीज के फेवर में नहीं होते, प्रोजेक्ट्स हमेशा जो है वो कंपनी के फेवर में तो नहीं होते। तो जैसे आप यहाँ पे आप कॉमर्स में तो ये कहेंगे भाई आप जो है ना वो मीडिया साइंस में भी शुरू कर दें, है ना? लेकिन अब पता नहीं मीडिया साइंस में एम्प्लॉयमेंट भी है या नहीं है, उसकी क्या जो है वो क्या अपॉर्चुनिटीज मौजूद है, बट ही जस्ट वॉन्टेड टू गिव दिस एडवाइस टू सिक्योर हिज जॉब। इसी तरह कॉर्पोरेट सेक्टर में ज्यादा बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स स्टार्ट होते हैं वो इस वजह से स्टार्ट नहीं होते कि वो कंपनी के इंटरेस्ट में, वो इस वजह से स्टार्ट होते हैं कि मैनेजमेंट के इंटरेस्ट में। जैसे मिसाल के तौर पर एक ट्रेजरर है कंपनी का जो कि लोन को हैंडल करता है, कंपनी को 10 साल हो गए सारे लोन जो है पे ऑफ हो गए, नौ वो ट्रेजरर ही सोच रहे हैं सारे लोन तो पे ऑफ हो गए, अब वो क्या करेगा यार कंपनी में, है ना भाई? वो कम सारे और अब जो उनकी अदर इनकम है वो भी बहुत कम है, पहले तो ये कि बैंक्स थे, लॉन्ग टर्म लोन थे, शॉर्ट टर्म लोन थे, वो सारे जो है पे ऑफ करती हैं कंपनी में, नॉट ट्रेड आर थिंग्स और दिस इज हिज ओन इंटरेस्ट और सेल्फ इंटरेस्ट टू स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट, चाहे फाइनेंसिंग आए, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज हो, बैंक्स आए और बैंकों के साथ जो है काम शुरू हो। लेकिन द क्वेश्चन इज के इज दिस एन एथिकल प्रैक्टिस टू एडवाइस द बोर्ड फॉर अ प्रोजेक्ट व्हेन इट इज नॉट इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी? जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दी आपको कि पावर जो है ना आप प्लांट लगाने के लिए कह रहे हैं और वो डीजल इंजन आप इसलिए लगवा रहे हैं कि डीजल इंजन में आपने काम किया है, अब वो चाहे वो कंपनी के इंटरेस्ट में हो, कंट्री के इंटरेस्ट में हो या ना हो, इज दिस क्लियर? सो दीज आर ऑल इथिकल इश्यूज दैट वन नीड टू एड्रेस, वन नीड टू अंडरस्टैंड, दीज आर ऑल मोरल इश्यूज। हो सकता है जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में लोग हों, टेक्निकल लोग ना हो, दे डोंट अंडरस्टैंड दैट टर्बाइन, उसके भी अगर हम स्टीम टर्बाइन लगा लें या डीजल इंजन लगा लें उसका क्या इम्पैक्ट आएगा, या आप उसको भी जो है मैनिपुलेट कर लें प्रेजेंटेशंस के थ्रू उसको मैनिपुलेट कर लें। तो अगेन दिस इज एन एथिकल इशू कि वेदर दिस इज इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी और नॉट, इज दिस क्लियर? अच्छा, उसके बाद हमने एक इशू और है, वो है इक्विवेलेंट यूनिट्स का, ये जो हमने जब प्रोडक्ट कॉस्ट पीरियड कॉस्ट की थी वो है इक्विवेलेंट यूनिट्स का। ठीक है, इक्विवेलेंट यूनिट्स आपको मालूम है कि उसको पार्शियल यूनिट्स हम कन्वर्ट करते हैं प्रोडक्ट कॉस्ट और पीरियड कॉस्ट में। ठीक है, तो द थर्ड इशू इज वर्क ऑन दिस रिप्रेजेंटेशन अबाउट एन एस्टिमेट दैट हैज एन इंपैक्ट ऑन द रिपोर्टेड प्रॉफिट इन स्लाइटली डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट डीलिंग विद बजट सिचुएशंस। द सिटीज मेंशन अर्लियर हैव शोन दैट व्हेन अ सबऑर्डिनेट इंफॉर्मेशन इज यूज्ड as a basis for its performance evaluation, the subordinate, अभी देखिए, the subordinate has incentive to misrepresent information. ठीक है, यानी अगर आप उसकी information को उसकी performance की evaluation के लिए करेंगे, तो ये research ने shown
शो किया है तो वो मिस प्रेजेंटेशन होगा मार्क्स यानी कि अगर फर्स्ट करें कि अगर आप उसको इवैल्यूएट कर रहे हैं उसकी परफॉर्मेंस को उसकी फंक्शन की बेसिस पर अच्छा व्हिच इन्वॉल्व्स एस्टीमेटिंग द परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन ऑफ एंटी वर्क इन प्रोसेस इन्वेंटरी इन अ प्रोसेस वर्किंग सिचुएशन अच्छा उसमें क्या होता है कि आप बाय ओवर एस्टीमेटिंग द डिग्री ऑफ कंप्लीशन A lower unit cost could be obtained by spreading the cost over a larger amount of equivalent units. यानी कि अगर आपने पढ़ते हैं जो equivalent units हैं, उसको अगर आपने number of units को क्या कर दिया, बढ़ा दिया उसने आपने, है ना? जो आपको equivalent units calculate करने हैं, अगर वो units आपने बढ़ा दिए, तो आपकी जो unit cost है वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। अच्छा जब आपकी unit cost कम होगी, तो आपकी जो cost of goods sold है वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी और आपका जो प्रॉफिट है वो क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा ठीक है और वो ऐसा क्यों कर रहा है सबॉर्डिनेट वो ऐसा इसलिए कर रहा है कि उसकी परफॉर्मेंस की जो इवैल्यूएशन है वो है इसी बेसिस पर कि प्रॉफिट कितना आ रहा है तो उसने इक्विवेलेंट यूनिट्स को क्या किया इंक्रीज कर दिया जो पार्शियल यूनिट्स है जब पार्शियल यूनिट्स को उसने इंक्रीज किया तो जाहिर सी बात है कि रुपीज पर यूनिट तो जो कॉस्ट थी और डिवाइड बाई यूनिट ज्यादा आप उसने किए हैं तो यूनिट कॉस्ट क्या हो गई कम हो गई जब यूनिट कॉस्ट कम हुई आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या हो गई कम हो गई जब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कम ज्यादा हो गया तो प्रॉफिट ज्यादा हो गया ठीक है बट अगेन दिस इज अ एथिकल आई मीन क्वेश्चन के वन शुड डू दिस और वन शुड नॉट डू दिस ठीक है ना कि आप ये कॉस्टिंग कर रहे हैं और आप जो इक्विवेलेंट यूनिट्स को बढ़ा रहे हैं ये किस हद तक जो है ना वो सही है ठीक है एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट आई मीन इन अ कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट टू अडॉप्ट द राइट पाथ व्हेन योर आई मीन कोलीग्स आर मूविंग अप एंड यू आर स्टक अप इन अ कॉर्पोरेट सेक्टर इन अ कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट ठीक है ये इक्विवेलेंट यूनिट्स से रिलेटेड है उसके बाद जो है एक और इशू है ये कंट्रोवर्सी है और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग और वेरिएबल कॉस्टिंग ठीक है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग ये होती है कि जिसमें आप जो जितनी भी जो फिक्स नहीं देखिए ये वेरिएबल कॉस्टिंग का मतलब ये है कि इसके अंदर फिक्स कॉस्ट नहीं आएगी ठीक है और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का मतलब ये है कि इसके अंदर वेरिएबल कॉस्ट भी आएगी और फिक्स कॉस्ट भी आएगी अच्छा जब आप ये करते हैं तो देखिए इसका होता क्या है कि फिक्स्ड ओवरहेड इज अ प्रोडक्ट फिक्स्ड ओवरहेड जो है वो प्रोडक्ट कॉस्ट बन जाती है और फिक्स्ड ओवरहेड जो प्रोडक्ट कॉस्ट बनती है उसका मतलब है कि ये पीरियड कॉस्ट है वो नहीं रहती ठीक है पीरियड कॉस्ट नहीं रहती जब ये पीरियड कॉस्ट नहीं रहती है तो उसमें क्या होता है कि अगर फर्स्ट करें वो इन्वेंट्री में आपकी पड़ी हुई है वो जिस जगह इन्वेंट्री पड़ी हुई है तो वो इनकम स्टेटमेंट में नहीं आएगी ठीक है और इनकम स्टेटमेंट जब नहीं आएगी तो अगेन आपका प्रॉफिट जो है वो क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा देखिए इसमें पहले इसको समझें कि ये इनका कहना ये है कि एक तो ये क्या वेरिएबल कॉस्टिंग कर रहे हैं ठीक है और दूसरी आप कौन सी कर रहे हैं एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में जो है ना वेरिएबल कॉस्टिंग प्लस फिक्स कॉस्टिंग दोनों शामिल है जिसका मतलब है कि जब फिक्स कॉस्टिंग आपने यहाँ पर शामिल कर दी है तो ये फिक्स ओवरहेड जो है ना वो पीरियड कॉस्ट के तौर पर इनकम स्टेटमेंट इट विल नॉट बी पार्ट ऑफ द इनकम स्टेटमेंट का हिस्सा नहीं होंगे जब इनकम स्टेटमेंट का हिस्सा नहीं होंगे तो आपकी कॉस्ट क्या हो जाएगी पीरियड कॉस्ट कम हो जाएगी ठीक है ना क्योंकि बहुत सारी फिक्स जो कॉस्ट है वो प्रोडक्ट कॉस्ट का हिस्सा बनेगी और इन्वेंट्री में पड़ी रहेगी तो आपकी जो इनकम स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएगी आपकी जो नेट प्रॉफिट है वो ग्रो कर जाएगा ठीक है तो ये फिक्स ओवरहेड इज अ प्रोडक्ट कॉस्ट देखिए ये रह सकती है फिक्स ओवरहेड इज अ प्रोडक्ट कॉस्ट ठीक है फिक्स ओवरहेड इज अ प्रोडक्ट कॉस्ट ये इसमें होता है ये एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में होता है ये और वेरिएबल कॉस्टिंग में फिक्स ओवरहेड क्या होती है पीरियड कॉस्ट होती है तो जब वो पीरियड कॉस्ट होगी तो इनकम स्टेटमेंट आ जाएगी इज दिस क्लियर एंड हियर तो यूनिट कॉस्ट कैन बी लोअर बाय मेनली इंक्रीजिंग करंट प्रोडक्शन दिस लोअर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एंड इन टर्न यील्ड्स अ हायर और उसकी वजह से आपकी जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कम हो जाएगी और आपकी जो पीरियड कॉस्ट वो कम होगी और प्रॉफिट जो है वो आपके इंक्रीज हो जाएंगे राइट सो बेसिकली These are some ethical issues that are related to the अच्छा
ये जो है ये जो चार कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट जो है उसने डिफाइन किए हैं। एक तो ये है कि हाउ टू हैंडल द एथिकल इश्यू है, राइट, हाउ टू हैंडल द एथिकल इश्यू। एक तो ये कि कॉम्पिटेंस होनी चाहिए, ठीक है। एक कॉम्पिटेंस का मतलब क्या है, कॉम्पिटेंस का मतलब है कि यू मस्ट बी अवेयर हाउ पीपल आर मैनिपुलेटिंग थिंग्स, ठीक है। जैसे मैं आपको बताऊं कि देखें, जब बजट प्रेजेंट होता है, फिर मैं यहाँ पर बजट प्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है, और उस बजट की प्रेजेंटेशन में जो है ना, एक आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, और फर्स्ट करें कि उसमें जो है एक कॉस्ट है, उसके अंदर, उस कॉस्ट के अंदर मैंने क्या किया कि जो सिक्योरिटी गार्ड्स की कॉस्ट है ना, उसको उस कॉस्ट में से अलग निकाल के शो कर दिया, ठीक है ना। वैसे फर्स्ट करें कि रेजिडेंस कॉस्ट है ना, 10 डायरेक्टर उनके रेजिडेंस कॉस्ट है, तो रेजिडेंस कॉस्ट में तमाम कॉस्ट शामिल है, लेकिन उसमें मैंने क्या किया, सिक्योरिटी गार्ड को अलग शामिल कर दिया। अब क्या होगा, जब मैं यहाँ प्रेजेंटेशन कर रहा हूँ ना, तो यू ऑल विल आस्क व्हाट इज सिक्योरिटी गार्ड, हाउ मेनी सिक्योरिटी गार्ड आर एम्प्लॉयड हियर, और कितने लोग हैं वहाँ पर और कितने लोग नहीं हैं वहाँ पर, ठीक है। तो उस, लेकिन जो बजट प्रेजेंट कर रहा है उसका मकसद भी यही था, उसका मकसद क्या था कि उस चीज़ को जो है ना वो हाईलाइट करें और लोग क्वेश्चन करें, और ये जो डायरेक्टर जो है सिक्योरिटी गार्ड लेकर बैठे हुए हैं उनको जरा से दे शुड हैव अ टफ टाइम, ठीक है, इज दिस क्लियर। तो ये जो है ना, मतलब जो लोग नंबर से प्ले करते हैं वो बेसिकली कॉम्पिटेंट लोग होते हैं, ठीक है, कॉम्पिटेंस होती है। तो इसमें जो पहली चीज जो इन्होंने बताई है वो क्या है कि मैनेजमेंट अकाउंटेंट मस्ट मेंटेन प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस बाय टेकिंग कंटिन्यूइंग एजुकेशन कोर्सेज ऑन अ रेगुलर बेसिस। द अकाउंटेंट आल्सो मस्ट अबाइड बाय लॉज व्हेन परफॉर्मिंग टास्क, ठीक है। यानी एक मैनेजमेंट अकाउंटेंट को जो है ना कॉम्पिटेंसी को जो है वो इंक्रीज करना चाहिए। दूसरी चीज क्या है, कॉन्फिडेंशियलिटी। कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब यह है, एक कॉस्ट अकाउंटेंट मस्ट नॉट डिस्क्लोज कॉर्पोरेट ऑपरेटिंग डेटा टू अनऑथराइज्ड पार्टीज। द अकाउंटेंट आल्सो मस्ट इन्फॉर्म सबॉर्डिनेट्स अबाउट कॉन्फिडेंशियलिटी पॉलिसीज। सो एवरी कंपनी हैज कॉन्फिडेंशियलिटी पॉलिसीज, and cost accountant and management accountant must not disclose all this data to anyone outside, or even in the within the company they must not share this information with other people, so that people should not manipulate things, right? Integrity. What is integrity? Must avoid conflicts of interest and performing integrity. क्या जैसे मैंने आपको conflict of interest को बताया कि आप एक project इसलिए शुरू करवाना चाह रहे हैं कि आपको उसमें expertise है, हालांकि company को उसमें कोई फायदा नहीं है। तो ये क्या है, इसका मतलब कि आपकी इंटीग्रिटी नहीं है, ठीक है। तो मैनेजमेंट अकाउंटेंट प्रोफेशनल मस्ट अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। का मतलब क्या है कि आपका जो इंटरेस्ट है और कंपनी का इंटरेस्ट है उसमें कॉन्फ्लिक्ट है, यानी आपका इंटरेस्ट ये है कि प्रोडक्ट आ जाए, कंपनी का कोई फायदा नहीं होगा उसके अंदर। तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट व्हेन परफॉर्मिंग टास्क फॉर क्लाइंट्स और एम्प्लॉयर्स, दे आल्सो मस्ट रिफ्यूज गिव और रिफ्यूज दैट मे इन्फ्लुएंस देयर एक्शन और जजमेंट। तो दे मस्ट नॉट एक्सेप्ट द और आपको बिल्कुल संख्या से मना करते हैं कि आपको गिफ्ट दें। गिफ्ट अगर होता है तो उसके भी उन्होंने एक नॉमिनल अमाउंट शो की हुई होती है, जैसे आपने कोई कार्ड ले लिया, जिसका कोई इम्पैक्ट नहीं है फाइनेंशियली, जिसका कोई इम्पैक्ट ना हो। तो इसी तरह से जो इंटीग्रिटी है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट अदरवाइज योर डिसीजन विल बी इम्पैक्टेड। अब आप देखें ना, हमारे यहाँ जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वर्ल्ड वाइड है, कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री प्रेजेंट्स गिफ्ट टू द मेडिकल प्रैक्टिशनर, टू द डॉक्टर्स, एंड दे टेक देम टू द वेरियस कंट्रीज फॉर टूर्स। लेकिन फिर डॉक्टर्स का जो डिसीजन है वो भी तो इम्पैक्ट होता है, वो भी वही दवाइयाँ देखते हैं जिनको जो जो फार्मास्यूटिकल कंपनी उनको मतलब ये कि डेकोरेट कर रही है क्लिनिक, या उनको बाहर लेकर जा रही है, या उनको जो है ना भूलभाल लेकर जा रही है, हो रहा है, उनका डिसीजन भी इम्पैक्ट हो रहा है ना, इसका मतलब है। तो ये जो मैंने अब इसी तरह से आपकी कंपनी में 10 सप्लायर है,
ठीक है, आपकी कंपनी में 10 सप्लायर है और वो रॉ मटेरियल सब चाहते हैं कि रॉ मटेरियल आपको सोल्ड आउट करें, लेकिन अगर आपने उनसे गिफ्ट एक्सेप्ट करने शुरू कर दिए या उनकी उनके साथ जो है ना डिनर्स करने शुरू कर दिए और उनकी चीजों को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया, तो यू विल नॉट बी इन अ पोजीशन टू मेक द राइट डिसीजन व्हेन यू आर आस्क्ड टू सिलेक्ट द राइट सप्लायर, बिकॉज योर डिसीजन विल बी इन्फ्लुएंस्ड बाय द बाय दीस गिफ्ट्स एंड बाय दीस क्लोज गाइस। इज दिस क्लियर? ये है सब इंटीग्रिटी, ठीक है। और आप इसकी बहुत अच्छी एग्जांपल हमारे हमारे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है। यहाँ तो चली गई बात करें और फाइट करें, कोई गलत बात है।
लेकिन ये कि अगर कोई इथिकल इस तरह के इश्यूज आते हैं तो आप अपने दोस्त अपने सुपरवाइजर्स फैमिली फ्रेंड्स इवन ये कि आपको योर एडवाइस टू टेक एडवाइस फ्रॉम योर अटॉर्नी एज वेल ताकि आप खुद जो है किसी चीज़ में जो है वो ट्रैप ना हो। और ये तो खैर एक हाइएस्ट चीज़ है कि आप किसी माफिया और उसमें जो है ना वो हो, लेकिन वैसे विद इन दी कंपनी अगर चीज़ें मौजूद हैं तो वो भी आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ जो है ना वो डिस्कस कर सकते हैं जस्ट टू अवॉइड एनी कॉन्फ्लिक्ट विद इन द कंपनी। इसमें जो चीजें आपकी वो मैं आपको ये मैं आपसे कहूंगा कि आप कंपनी के ऑर्डिनेंस को भी देखें जो उसका सेक्शन है ताकि आपको एक तरह सा आइडिया हो कि लेकिन कंपनी ऑर्डिनेंस का मतलब ये रेगुलेटरी है उसको भी वेब पे जाके देखें। इसके अलावा जो मैंने आपको इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट का कहा है ना उसकी भी वेबसाइट पे देखें कि उनकी क्या सिचुएशन है। ठीक है hope you all enjoy this lively session and had a good learning experience with our honorable guest. In the end I would like to thank you our guest speaker faculty management and students for attending this session with attention. A very special thanks to Mr. Amit Bashir for conducting this valuable session. In his session he highlighted the ethics in manager accounting and case studies clear all our confusion related to these issues of manager accounting and period and product cost. Now I would like I will request faculty and respected guests to proceed to principal office for refreshment.